आप लोग भी व्हाट्सअप का इस्तेमाल करते हैं तो व्हाट्सअप में अभी एक प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है। जब भी आपको कोई भी मैसेज भेजता है तो उसमें आवाज़ नहीं आती है। जैसे कि अभी हमें मान लीजिए कोई भी एक पर्सन मैसेज भेजता है और उसमें जो हमें मैसेज रिसीव होता है, जो हमें रिंगटोन लगी रहती है, टून लगी रहती है, वो हमें सुनाई नहीं देती है। तो अगर आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप अपनी इस प्रॉब्लम को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर हम मैसेज भेज रहे हैं और यहाँ पर मैसेज रिसीव हो रहा है, लेकिन यहाँ पर कोई भी आवाज़ हमें सुनाई नहीं देगी। देखिए पहले तो अभी टिक ही नहीं लगा है और होगा तो यहाँ पर हमें आवाज़ रिसीव नहीं होगी। तो देखिए आज की इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि आपको यहाँ पर जो आवाज़ है वो भी आपको सुनाई देने वाली है। इसके लिए आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले वीडियो को लाइक करना है। यहाँ पर आपको करना क्या है, इसके लिए आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग में आना है। जैसे आप सेटिंग में आएंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर इस तरीके का पेज दिखेगा। नोटिफिकेशन के ऊपर आप लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको वाइब्रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो जिसके आपका डिफ़ॉल्ट सेट होगा। तो यहाँ से आप डिफ़ॉल्ट सेट करके आप यहाँ पर लॉन्ग रख सकते हैं, शॉर्ट रख सकते हैं, ऑफ रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लॉन्ग रखते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा नीचे आएंगे। यहाँ पर देखिए आपको ग्रुप का दिख जाएगा, वाइब्रेट का दिख जाएगा एंड ये आपको ये चीज़ें दिख जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख जाएगा तो आपको वाइब्रेट में वाइब्रेट करके यहाँ पर शॉर्ट कर देना है। आपको ये काम करना है और काम करने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको देखिए एक सेटिंग और करनी है, जो कि आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में आना है। तो चलिए हम मोबाइल की सेटिंग में आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने इस तरीके का जो पेज है वो आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको देखिए ये साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख जाएगा, आप उसको क्लिक करिएगा। जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं तो देखिए नोटिफिकेशन में आपने यहाँ पर जो भी टून लगा रखी है, जैसे कि हमने 1 नंबर पे लगा रखी है, 2 नंबर पे लगा रखी है और यहाँ पर ये हमारी व्हाट्सएप के ऊपर भी जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग सेट कर देंगे, इसमें कोई सी भी लगा सकते हैं। देखिए तो यहाँ पर हमने इसे सेट कर दिया। अब यहाँ पर ये हमारी नोटिफिकेशन में सेट हो चुकी है। अब जैसे हमारी सेट हो चुकी है, अब इसके बाद हमें कोई भी मैसेज भेजेगा व्हाट्सएप पे तो यहाँ पर हमें एक टून बजती हुई दिखाई देगी। जैसे कि हम यहाँ पर लिखते हैं हाय और यहाँ पर आपको सुनाई भी देगी। हम यहाँ से बैक करते हैं तो यहाँ पर देखिए एक बार टिक हुआ और यहाँ पर जो हमें मैसेज रिसीव हुआ, ये देखिए ये हमारी जो टून है वो बज चुकी है। तो इस तरीके से आपको सुनाई देगा। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।